भूख से परेशान तोता गर्मी में कड़ी गर्मी का मौसम था। सूरज आग बरसा रहा था। हरा तोता पेड़ की टहनी पर बैठा था, लेकिन उसे बहुत तेज भूख लगी थी। आसपास कोई फल नहीं था। प्यास और भूख से उसका गला सूख रहा था। तभी उसे इंसानों को बर्फ खाते हुए देखकर एक उपाय सूझा। तोते ने पास के बर्फ वाले से छोटे बर्फ के टुकड़े लिए और शहर में उड़कर बेचने लगा। लोग हैरान थे कि एक तोता बर्फ बेच रहा है। बदले में उसे दाने और फल मिलने लगे। मेहनत और समझदारी से तोते ने अपनी भूख मिटाई और सबको सीख दी कि मुश्किल समय में अक्ल